Representatives from different states of the country, best media people, and all my dear brothers and sisters. First of all, I thank the organizer of this symposium, and I would also thank all the participants who have come from different parts of the country. कहने की तो बात बहुत है. सारे हमारे जितने विद्वान लोग आज यहाँ पार्टिसिपेट किए हैं, सभी बातें के ऊपर आप सभी लोगों को समझा दिया है, इसलिए मैं ज्यादा बात बोलना नहीं चाहता. पहले मुद्दा तो यही है, एक आदमी अगर इस दुनिया में अगर जीवित रहना है तो दो पैरों को रखने के लिए, खड़ा होने के लिए थोड़ा सा जमीन की जरूरत है. जब किसी एक आदमी को खड़ा होकर जीवित रहने के लिए जो थोड़ा सा जमीन की जरूरत होती है, उस जमीन को जब किसी दूसरे आदमी से अगर सिंचाई किया जाए तो वो आदमी बस खत्म इस दुनिया से. इफ ए मैन इज डिस्पोजेड ऑफ ए लिटिल प्लॉट ऑफ लैंड व्हेयर ही और शी इज टू स्टैंड टू सर्वाइव ऑन द लैप ऑफ दिस मदर अर्थ. पृथ्वी मातृ के गॉडफादर अगर खड़ा होकर जिंदा रहना है तो कम से कम एक थोड़ा सा जमीन की जरूरत है. एंड दिस फिलोसॉफिकल कॉन्सेप्ट इज वेरी मच कनेक्टेड विद द क्वेश्चन ऑफ द डायर नेसेसिटी फॉर द क्रिएशन ऑफ ए फ्यू गुड नंबर ऑफ न्यू स्टेट्स इन द कंट्री इन ऑर्डर टू हेल्प एंश्योर द क्वेश्चन ऑफ safety and security of the language, of the culture, of the ethnicities, of the civilization, of the dispossessed, deprived, exploited group of people across the whole country. Coming to the question of the creation of four new states coming out of Assam, starting since 1960s up to 1970. What was the necessity for the creation of Nagaland in 1960? You, the government of India, had advised Mr. Narendra Modi. Tell us, kya karan ke bajaye se Nagaland ko 1963 mein banana pada? You tell us in 1969, what circumstances and situation had compelled the then government of India to create the erstwhile autonomous state of Meghalaya in 1969. Then in 1971, without any violent movement, Arunachal Pradesh was created. And at the same time, Mizoram was also created. As dekhi, अगर ये अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय अलग प्रदेश नहीं बनता तो आज तब क्या होता? ऑल दिस और बिलवे नागा प्रेटेंड, मिजो प्रेटेंड, अरुणाचल प्रेटेंड, खासी गारो ज्वाइन के प्रेटेंड, मिजो प्रेटेंड वुड हैव टू सफर ए लॉ. Would बहुत मुश्किल में गिर जाता. देर आइडेंटिटी वुड हैव बीन लॉस्ट. आज हमारा जो हुआ इन 1967 हरियाणा वॉज कार्व आउट ऑफ द देन यूनाइटेड पंजाब. आज हरियाणा इतना डेवलप हुआ.
And our one vital question to Mr. Narendra Modi is, under what circumstances in 1963 the present Gujarat state was created, carving out of the then erstwhile Bombay Presidency? Kya matlab tha? Had the present day Gujarat not been created at that point of time, could you tell us what would have been the situation regarding the identity of Gujarati people? तो मराठा बनने को मजबूर हो जाता अगर तमिल भाषा तमिल संस्कृति को अपनाने के लिए मजबूर हो जाता. This is the reason, Mr. Modi, as to why we have been hankering after to get separate states of Bodoland, separate states of Gorkhaland, separate states of Vidarbha, and so on and so forth in the country. In the USA, there are only 33 crore population. If for 33 crore population, the USA can have, could have 50 number of states, why not in India? Minimum India's total number of states should be at about, say, 50. As on today, there are only 29 full federated states plus 7 union territories. Coming together, the administrative units number stands at only 36. And this 36 administrative unit is mean only for only 120 or 25 crore population. Absurd! So, Hamara Alok Pradesh मिलने के लिए हमारे तरफ से जितना आर्गुमेंट्स लॉजिक पेश करना था भारत सरकार के पास हम ऑलरेडी पेश हुआ है. वी हैव ऑलरेडी बीन एबल टू डिफीट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन प्लेसिंग आवर आर्गुमेंट्स एंड लॉजिक इन सपोर्ट ऑफ आवर डिमांड. अभी सरकार का जो माइंडसेट मेंटेलिटी वेरी ऑब्स्टिनेट वेरी एडामेंट I want to call it a kind of or dangerous kind of untouchability, political untouchability of the government of India. और जो एक आर्गुमेंट हमेशा करते हैं भारत सरकार, if a new state has to be created, then the concerned state legislative assembly has to pass a resolution and send to Delhi. ये तो बहुत हम सभी लोगों को मूर्ख बनाने का एक आर्गुमेंट है. Just now, one of the speakers had mentioned, in 1963, when Gujarat, the then Bombay presidency was divided, one Mr. Gentleman had gone to the Guwahati High Court, or sorry, Bombay High Court. Bombay High Court had given favorable जजमेंट इन फेवर ऑफ द क्रिएशन ऑफ न्यू स्टेट. अगर वो यदि संभव हुआ एंड वेरी रिसेंट फेनोमेनन सिचुएशन 2014 में तेलंगाना को बनाया दिया गया. क्या खंड हुआ मेरे को मालूम है. मान लीजिए ये लोकसभा है जो बिल पेश किया आंध्र के एक सांसद ने क्या किया मिर्सा का वो क्या बोलते हैं उसको स्प्रे मिर्सा का स्प्रे को ले करके लोकसभा के अंदर में बस चिंता कर दिया. इतना हुलुस-तुलुस हुआ अंदर के कुछ एमपी लोगों ने क्या किया वो तेलंगाना प्रदेश बनने का जो बिल का कागज उसके बस तोड़ दिया छीन लिया. इतना शोर मशगुल दुर्घटना हुआ. वहां का आंध्र प्रदेश का जो असेंबली असेंबली नाकाम हुआ. डिस्पाइट द ओपोजिशन ऑफ द आंध्र प्रदेश असेंबली हाउ डिड एन यूपीए सेकेंड गवर्नमेंट को क्रिएट
करेगा? यू टेल अस मिस्टर मोदी, आजे बजे जुक्सी मौत नहीं जाना। आई एम सो सॉरी, इन माई लाइफ टाइम आई हैव सीन, आई हैव मैट विथ इच एंड एवरी प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, लेकिन 5 साल बीत गया, मोदी साहब हमसे कभी नहीं दिखाई। What wonderful kind of man he is! मैं तो बोलना चाहता हूं, आज तो हिंदुस्तान में जितना संख्या के आदमी प्रधानमंत्री बन चुका है, उनमें से सबसे ज्यादा तो धोखेबाज प्राइम मिनिस्टर। आई एम सॉरी टू से इन दैट वे, इन दिस लैंग्वेज विद दिस वर्ड, बहुत दुख की बात है। कम से कम हमसे तो मिले, बात तो करे। यू फेस योर नेगेटिव आर्गुमेंट, वी फेस आवर आर्गुमेंट, लेट देयर बी सम फाइंडिंग्स, सम वॉइस मीन्स व्हाट इज सॉल्यूशन द प्रॉब्लम। क्या मुश्किल है उसमें? ज्यादा बात बोलना नहीं चाहता हूं। मेरा आखिर आप सभी लोगों के पास मेरा निवेदन, आवेदन, प्रार्थना ही है कि हमारे जितने विद्वान लोगों ने एक अपील आप सभी लोगों के पास रखा, ये अकेले होने से दिल्ली हमको कुछ पत्ता नहीं देता है, नहीं डरता है। हम इकट्ठे में लड़ाई करना ही पड़ता। आई एम सेंग्विन अबाउट द फैक्ट दैट यू कैन गेट यूनाइटेड वर्क टू बी For ages long, for decades long, one day or someday, we will definitely win the battle, win the race. इस पृथ्वी में, इस दुनिया में ऐसा एक ताकत नहीं रहेगा अगर हम इकट्ठे में लड़ाई करते जा पाएंगे कि हमारा जो मां उसको आधार करने में हम सफलता डेफिनेटली हम मिलेंगे। Here I would like to mention one very tragic aspect of our native Red Indian people. I visited several reserve areas of the native Indian people there in America. वहां हमने क्या देखा कि हमारे नेटिव इंडियन, रेड इंडियन भाइयों का जितना जमी, जंगल, जायदाद, प्राकृतिक संपदा सारे सिंध यूरोपियन कॉलोनी। आज आजादी के 70 साल बीत जाने के बाद हमारे हिंदुस्तान में सफेद समरी का अंग्रेज लोग चला गया, लेकिन यहां ब्राउन स्किन के इंडियन ओरिजिन इंग्लिश पीपल हैव बीन मिसरूलिंग ओवर अस, है ना? गुफुर बिगुन ने सहायता खत्म नंबर मतलब इंडियन हायऊ जिनाय बे ब्राउन स्किन इंडियन ओरिजिन इंग्लिश मानसिया जिन एरिया कलोनी बने गए अब कलोनीलिजिम सार्थवा वन टू कंसेट सेपरेट स्टेट हुआ। अभी हमारा डॉक्टर मेरा फ्रेंड नेत्रभागति भी साहब ने एक बहुत दुखदायक बात बताया, 2000 साल में झारखंड प्रदेश उन लोगों को बेसर मिल गया बहुत संग्राम के बाद, लेकिन वहां के जमीन जंगल को रक्षा करने के लिए अंग्रेज के जमाने में जो सुपनापुर थेरेंसी एक्ट, संतल परगना थेरेंसी एक्ट दो कारण बनाकर दिया था ब्रिटिश सरकार ने,